हेलो फ्रेंड, एक बार फिर आपका स्वागत है कंचन लाइफलाइन चैनल पर। आज मैं जेनफ्लॉक्स सस्पेंशन सिरप की जानकारी लेकर आई हूँ। जेनफ्लॉक्स जीवाणु संक्रमण, आँख और कान का संक्रमण, मूत्र मार्ग में संक्रमण, आंत्र ज्वर और श्वास प्रणाली में संक्रमण, यौन रूप से संक्रमित संक्रमण और मूत्रमार्ग या योनि से सूजनजन्य और नरम उत्तक संबंधी संक्रमण, साथ ही त्वचा संक्रमण और त्वचा के संक्रमण और अन्य स्थितियों के उपचार के लिए निर्देशित किया जाता है। इसके कुछ दुष्प्रभाव संभव है लेकिन हमेशा नहीं होते हैं। कुछ दुष्प्रभाव लेकिन गंभीर हो सकते हैं। यदि आपको पेट दर्द, अपेक्ष दस्त, सिर दर्द या मतली, अनिद्रा, दौरे, इस तरह के कुछ दुष्प्रभाव होते हैं तो और समाप्त नहीं होते तो तुरंत ही इस दवा को बंद करके डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। साथ ही इस दवा का प्रयोग करने से पहले अपने चिकित्सक को अपनी वर्तमान दवाओं और अनिर्देशित उत्पादों जैसे विटामिन, हर्बल सप्लीमेंट, एलर्जी या पहले से मौजूद बीमारियों और वर्तमान स्वास्थ्य स्थितियों जैसे गर्भावस्था और आगामी सर्जरी आदि के बारे में जानकारी प्रदान करें। कुछ स्वास्थ्य परिस्थितियां आपको दवा के दुष्प्रभावों के प्रति ज़्यादा संवेदनशील बना सकती हैं। अपने चिकित्सक के निर्देशों के अनुसार ही दवा का सेवन करें या उत्पाद पर प्रिंट किए गए निर्देशों का पालन करें। साथ ही खुराक आपकी स्थिति पर आधारित होती है। यदि आपकी स्थिति में कोई सुधार नहीं होता है या हालत ज़्यादा खराब हो जाती है तो अपने चिकित्सक को बताएं। अगर कोई बीमारी की स्थिति है जैसे मिर्गी या गुर्दे की समस्याएं हैं तो उपभोग न करें। साथ ही खाली पेट दवा न लें और गर्भावस्था या स्तनपान के मामले में चिकित्सक से परामर्श करें। साथ ही दवा लेने के बाद वाहन न चलाएं या भारी यंत्र समूह संचालित न करें। और यदि आप एक ही समय पर अन्य दवाओं या अनिर्देशित उत्पादों का सेवन करते हैं तो जेनफ्लॉक्स सस्पेंशन का प्रभाव परिवर्तित हो सकता है। यह दुष्प्रभावों के प्रति आपके जोखिम को बढ़ा सकता है या इसकी वजह से शायद आपकी दवा अच्छी तरह से काम न करे। तो फ्रेंड, इस तरह से जेनफ्लॉक्स सस्पेंशन की जानकारी यहीं पूरी होती है और आशा करती हूँ कि इसकी जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें। धन्यवाद।